animals name in Hindi and English. ये क्या है बच्चों? ये है टाइगर. टाइगर मीन्स बाघ. ये है बच्चों कैमल. कैमल मीन्स ऊंट. ये है बच्चों काव. काव मीन्स गाय. ये है बच्चों डियर. डियर मीन्स हिरन. ये है बच्चों रैबिट. रैबिट मीन्स खरगोश. ये है लायन. लायन मीन्स शेर. ये है बच्चों फॉक्स. फॉक्स मीन्स लोमड़ी. ये है बच्चों कैट. कैट मीन्स बिल्ली. ये है बच्चों गोट. गोट मीन्स बकरी. ये है डियर. डियर मीन्स भालू. Please like, share and subscribe.